नमस्कार। औषध दोकानगुड़िकरे आउ मिलिबो नाही काश और ज्वर औषध एने केंद्र स्वास्थ्य मंत्रणालय पक्षरु जारी होईछि विज्ञप्ति। विशेषकर निमेसोलाइड, पारासिटामोल एवं क्लोफेनिरामाइन मालेट एवं कोडिन सिरप समेत 14टी एफडीसी औषध उपरे लागिछि प्रतिबंधक। एने स्वास्थ्य मंत्रणालय पक्षरु कहाଯାଇଛି जे एभली औषधर कोनोसी डाक्तरी यथार्थता नाही एवं एहा लोकंक स्वास्थ्य पई होई पारे विपदपूर्ण। तेणु व्यापक जनस्वार्थ दृष्टि ड्रग्स एंड कस्मेटिक्स अधिनियम 1940 धारा 26 क मुताबक यह उत्पादन विक्रय किंवा वितरण उपरे प्रतिबंधक लगाइबा नितांत जरूरी। एबे आसिबा केतोटी निहाती जानिबा संवाद को। करमंडल एक्सप्रेस दुर्घटना रे उद्धार कार्य शेष होइतिबा बेले चालिछि पुनरुद्धार कार्य। ट्रकरो उठिछि 21टी बगी। रेल चलाचल स्वाभाविक करबा पई चालिछि विद्युत खुंट और लाइन मरामती काम। आज राति किंबा काली सकाळ सुधा मरामती काम शेष होई पारे बोली कहिसंती मुख्य शासन सचिव प्रदीप जेना। सेपटे दुर्घटनार वर्तमान स्थिति संपर्क में प्रधानमंत्री मोदी को अवगत कराइछंती मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक। विपद समय रे असहाय यात्री को सहायता करिथिबारु मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक को भूरी भूरी प्रशंसा करिछंती मोदी। दुर्घटना रे मृतकों परिवार को 5 लाख टंकार सहायता राशि एवं आहतों को 1 लाख टंकार सहायता राशि घोषणा करिछंती मुख्यमंत्री नवीन पट्टनायक। इतिमध्य प्रेसमिट करी दुर्घटनार कारण दर्शाइछंती बोर्ड सदस्या जया वर्मा सिन्हा। दुर्घटना रे प्राण हराइथिबा यात्री परिवार को 10 लाख टंकार क्षतिपूरण घोषणा करिछि रेलवे बोर्ड। एबे भी चालिछि मृतकों चिन्हट प्रक्रिया। आज पवित्र देवस्नान पूर्णिमा एने सजई होइछि स्नानवेदी। श्रीमंदिरରୁ बाहरी स्नानवेदी सुना कूअर 108 गरा सुबासित जल स्नान करी विश्ववासी को दर्शन देउछंती चतुर्धामूर्ति। स्नान पर हाथीवेशरे श्रद्धालु दर्शन देवे श्रीजीउ। अभूतपूर्व गरम गुलुगुली सत्ते स्नान यात्रा देखि महाप्रभु सानिध्य लाभ करिबार सुजोग पाउथिबारु श्रीक्षेत्र में बढ़िबारे लागिछि भक्तों समागम। सुरक्षा दृष्टि पुलिस प्रशासन पक्षर ग्रहण करा जायछि कठोर आईन श्रृंखला, भिड़ नियंत्रण, ट्राफिक और पार्किंग व्यवस्था। कुस्ती संघर सभापति ब्रिजभूषण विरोध में यौन उत्पीड़न अभियोग आनी धारणा बसिथिबा महिला कुस्ती योद्धा समर्थन में आज सोनीपत ठारे अनुष्ठित होउछि महापंचायत। भारतीय किसान यूनियन तरफ आयोजित महापंचायत रे किछि बड़ निष्पत्ति नियाजिबो बोली कहिसंती कृषक नेता चढ़ुनी। 4 एकर जमी उपरे प्रस्तुत ही महापंचायत रे एकाठी होउछंती हिमाचल प्रदेश समेत पंजाब, उत्तर प्रदेश कृषक संगठन सदस्य और नेतागण। कुस्ती योद्धा समस्या सह अन्य केतेक समस्या उपरे मध्य हेबो आलोचना। एही महापंचायत रे कुस्ती योद्धा, कृषक संगठन सह जम्मू काश्मीर पूर्वतन राज्यपाल सत्यपाल मलिक, जयंत चौधरी, चंद्रशेखर आजाद सामिल हेबे बोली मिलिछि सूचना। सेपटे विधायक गुलाम मोहम्मद कहिसंती जे ब्रिजभूषण गणमाध्यम रे जेभली बयान देउछंती ताहा लज्जाजनक। जदि कौनसी व्यक्ति उपरे पोक्सो आईन आधार रे मामला रुजु होउछि तेबे तुरंत गिरफ करा जिबा कथा। हेले सरकार ब्रिजभूषण उपरे कार्यानुष्ठान न नै आईन को पादरे दଳି दैछंती बोली कहिसंती गुलाम। अमेरिका गस्त परठारु लगातार भावे बीजेपी सरकार को निशान करिबारे लागिछंती राहुल गांधी। एबे तांको बयान मुताबक से कहिसंती जे कर्नाटक रे जेभली भावे कांग्रेस बीजेपी को पराजित कला ठीक सेही भली तेलंगाना, राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ रे मध्य बीजेपी को पराजित करिबो कांग्रेस। केवल कांग्रेस पार्टी नुहे बीजेपी रो घृणाभरा विचारधारा को मध्य पराजित करिवे भारतीय। आज मैनहेटन ठारे राहुल गांधी एक रैली करिबार रहिछि कार्यक्रम। 2 दिनिया भारत गस्तरे आसुछंती अमेरिका प्रतिरक्षा मंत्री लॉयड ऑस्टिन। ऑस्टिन को यह द्वितीय भारत यात्रा। से प्रतिरक्षा मंत्री राजनाथ सिंह को करिवे साक्षात। एही समय रे उभय नेतांको मध्यरे प्रतिरक्षा प्रसंग रे हेबो द्विपाक्षिक आलोचना। एतिसह टेक्नोलोजी विकास एवं स्वदेशी जेट इंजिन मिलित भावे तैयारी करबा नै वार्तालाप हेबार रहिछि संभावना। आफ्रिका रे कट्टर इस्लामिक संगठन अल शबाब एवं उगांडार सेनाबाहिनी मध्यरे आरंभ होइछि जोरसोर लड़ाई। उगांडा राष्ट्रपति यवेरी मुसेभेनी दुख प्रकाश करी कहिसंती जे अल शबाब आक्रमण रे शहीद होइछंती देशर 54 सैनिक। आक्रमण करा जायथिला सोमालियार एक सामरिक मूल स्थान रे जेउठारे रहिथिले उगांडार शांति रक्षाकारीगण। आक्रमण परे आमर सैनिक माने आतंकवादी सह वीरत्वर मुकाबिला करी सामरिक बेसर नियंत्रण को पुनर्स्थापित करथिले बोली कहिसंती यवेरी।
तेबे केवल उगांडारे नुहे अन्य किछि आफ्रिकीय देशरे मध्य आतंक सृष्टि करि चलिछि अल शबाब। दीर्घ दिन हेब तुर्की रे राष्ट्रपति थिबा रेसेप तयप एर्दोगन तृतीय कार्यकाल पई नैछन्ती राष्ट्रपति पदर शपथ। खूब शीघ्र से घोषणा करिबे नुआ मंत्रिमंडल जेउथिरे अणरूढ़ीवादी आर्थिक नीति जारी रहिबो कि नहीं तथा तुर्की पारंपरिक नीति को फेरिबो कि नहीं से नहीं मिलिबो संकेत। अर्थनैतिक संकट परिचालना पई 69 वर्षीय नेता एर्दोगन को दियाजिबो दायित्व। संसद रे एक समारोह रे एर्दोगन कहिसंती जे राष्ट्रपति भावरे मु देशर अस्तित्व तथा स्वाधीनता को रक्षा करबा पई महान तुर्की राष्ट्र तथा इतिहास सामने मोर सम्मान एवं अखंडता प्रतिज्ञा करुछि। सेमानकर राजनैतिक दृष्टिकोण उत्पत्ति किंबा धर्म निर्विशेष आम समस्ते 85 नियुत लोकों को आलिंगन करिबु बोली कहिसंती एर्दोगन। ओडिशा रे आहुरी पढ़िबो ग्रीष्म ज्वाला। जून 10 तारिख पर्यंत तातीर मिलिबो नाही आश्वस्ति। आभ्यंतरीण ओडिशा रे जारी रहिबो भीषण ग्रीष्म प्रवाह। जून 8, 9 और 10 तारिख में अनुभूत हो पारे अति सांघातिक ग्रीष्म प्रवाह। से दिन गुड़िक भुवनेश्वर पारद छुईपे 44 ରୁ 45 डिग्री। जून 11 तारिख बेलू क्रमश खसब ताती। अन्यपटे बंगोपसागर में एक लघुचाप सृष्टि होबार रही संभावना। से भली रज आगरू मौसुमी ओडिशा छुईपे बोली आकलन करिछि पाणीपाग केन्द्र। निहाती जानिबा संवाद आज एतिकी। नमस्कार।